आपल्या लोकांची आपली वाहिनी न्यूज मराठी प्रत्येक स्त्रीच्या तोंडी असलेलं एकच नाव रंग क्रिएशन उल्हासनगर कॅम्प नंबर दोन मार्केट मधील हे दालन गेल्या अनेक वर्षापासून साड्यांची परंपरा आणि ग्राहकांचा विश्वास जपणारं ठिकाण पैठणी कांजीवरम बनारसी पेशवाई फॅन्सी व प्रिंटेड साड्यांचा उत्तम दर्जा सचोटी आणि स्टाईल हीच आमची ओळख लग्न सराई असो व खास प्रसंग साड्या कुर्ती घागरे लग्नाचा सगळं काही छताखाली तेही होलसेल भावात फक्त साड्याच नाहीत शर्ट पीस पॅन्ट पीस टॉवेल टोपी शाल आहेराचे भरपूर पर्याय फक्त शंभर रुपयापासून वीस ते पंचवीस हजार पर्यंत तर मग वाट कसली पाहताय जाऊन लवकर भेट द्या रंग क्रिएशनला सद्गुरु शहनशाह साई वसन घोट साहिब यांची एकशे होत आहे हा महोत्सव दहा ऑक्टोबर ते अठरा ऑक्टोबर या कालावधीत उल्हासनगर कॅम्प पाच येथील वसनशाह दरबारात साजरा केला जाणार आहे या दरम्यान विविध धार्मिक कार्यक्रमांचे आयोजन करण्यात आले असून देशभरातील संत महात्म्यांची उपस्थिती लाभणार आहे अशी माहिती काळीराम साई यांनी दिली आहे भक्तीभाव सामुदायिक एकात्मता आणि श्रद्धेचे प्रतीक असलेला हा दरबार दरवर्षी भाविकांसाठी प्रेरणास्थान ठरतो या महोत्सवाच्या निमित्ताने तेरा ऑक्टोंबर रोजी एस, एस भवनाचे उद्घाटन होणार असून सर्व शहरवासियांनी उपस्थित राहून संतांचा आशीर्वाद घ्यावा असे आवाहन ओमी साई यांनी केले आहे जय जय साई फारुषा जय झुलेला सद्गुरुजन की प्यारी साथ संगत उम्मीद है आप हमेशा खुश रहें आबाद रहें आनंद रहें आप सभी को सूचित किया जाता है कि त्याग स्वरूप आनंद माया परम पवित्र रोड़ी के रहू बसंत साहब जी की एक सौ इकतीसवीं महोत्सव तारीख दस अक्टूबर से अठारह अक्टूबर तक दरबार उल्लास नगर हिंद सिंध और अन्य शहरों में बड़े धाम और श्रद्धा से मनाई जाएगी दस दिनों तक ये आठ दिनों तक ये मेला चलता रहेगा और अठारह तारीख को पलौ साहब की रस्म होगी सुबह नौ बजे से आप समस्त संगत को मीडिया के माध्यम से न्यूज चैनल्स के माध्यम से हार्दिक निमंत्रण है कि इस मेले में सम्मिलित तो, होकर तो धर्म लाभ प्राप्त करें और सभी मनोकामनाएं सिद्ध करें काफ़ी संतों की शिरकत भी होने वाली है साथ ही साथ तेरह अक्टूबर को पूज्य एस वी एस भवन साहब जिसमें एक गौशाला है गौशाला का निर्माण कार्य अभी भी चल रहा है दिसंबर में ओपनिंग होगी तेरह अक्टूबर को एस वी एस भवन जिसमें इकसठ रूम बैंकवेट हॉल और एक कम्युनिटी हॉल है उसकी ओपनिंग भी होने वाली है रात को आठ बजे समस्त संजन आकर के ओपनिंग करेंगे आप भी जरूर इस पावन कार्य में शामिल होकर संतों का आशीर्वाद लें और मनोकामनाएं सिद्ध करें जय जय बसंत शाह जय जय फारू शाह जय झूल बखरोड़ी वाले जय श्री झूल जय सही वसंत शाह जय सही शाह संतो दरवेशों के दर पे तो मेले मुड़ाके मौज लगी होती है मेले का मतलब ये मेला आम इंसान के मिलाप तो हर चौराहे पे हर डगर पे होते हैं पर मिलाप है मेरे चौड़ी वाले राम से मेरे सतगुरु शहनशाह पारू शाह सिंध से मशहूर है बाबा का मेला एक मेला है आ, सालों से मौज है दाल फुलको चावल भाजी चेरी संगत की मौज लगती है और दुख दाल का तो आ, अलग एहसास है अलग मौज है पता नहीं कहाँ कहाँ से प्यारे वो दाल पीने के लिए आते हैं मानने ऐसे मानता है कि जो भी दुख है शरीर में जो भी दर्द है बस फकत वो दाल का सेवन करने से और संतों के दरवेशों के द्वार से आशीष लेने से वो दुखड़े दूर हो जाते हैं तो पूरे शहरवासियों से अनुरोध है कि आइए मेले का आनंद लीजिए दुखनी दाल का भी आनंद लीजिए और संतों दरवेशों के द्वार से के आशीष प्राप्त कीजिए क्योंकि दुआ हो जाए तो बेड़ा पार होना ही है कहते हैं दुआ दरवेश की एक बार हो जाए तो मुमकिन है बंदे देते अभी बेड़ा पार हो जाए तो आइए अपना बेड़ा पार कीजिए और सर्व शहर वासियों को जी साई कुटिया की तरफ से चाली की साहब की और हम बड़ा उत्सव का त्यौहार दीपावली हम हिंदू सनातनों के लिए बड़ा उत्सव है दीपावली की देर देर सारी बधाई जय जय बसंतोड़ जय जय पालू शाह अपने शहर ताजा घड़ामोड़ी पहा अपने एवीडी न्यूज मराठी चैनल ला सब्सक्राइब करा लाइक शेयर पहा शहरातील ताज्या घडामोडी थेट मोबाईलवर